कानपुर में जोरदार बारिश से कानपुर की रोडें बनी तालाब। महज 1 घंटे की बारिश में अहिरवा चौकी के अंदर घुसा पानी। कानपुर नगर चकेरी थाना क्षेत्र के अंतर्गत अहिरवा चौकी परिसर में घुसा बारिश का पानी। चौकी परिसर हाईवे से काफ़ी गहराई में होने से 1 घंटे की बारिश होने से चौकी के अंदर दिखा पानी। कैमरामैन आराफात अंसारी के साथ मोहम्मद आदिल की रिपोर्ट, कानपुर।